दोस्तों हमारी नॉर्मल गाड़ियों में पेट्रोल या फिर डीजल डाला जाता है, लेकिन क्या कभी आपके दिमाग में ख्याल आया है कि जो ये एरोप्लेन होती है इसमें क्या डाला जाता है? क्या इसमें भी पेट्रोल या डीजल डाला जाता है या फिर कुछ और? बताएंगे सब, लेकिन उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि हम डेली आपके लिए ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस अपलोड करते हैं। दोस्तों प्लेन में नॉर्मल गाड़ियों की तरह पेट्रोल या डीजल का इस्तेमाल नहीं किया जाता है। इनमें एक स्पेशल तरह के फ्यूल का इस्तेमाल किया जाता है जिसे जेट फ्यूल कहा जाता है, जिसे प्योर केरोसिन से बनाया जाता है जो काफी ज्यादा कॉस्टली होता है। नॉर्मल फ्यूल इतनी हाइट पर जम जाता है, इसलिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। वैसे क्या आप प्लेन में बैठे हो? कमेंट्स में जरूर बताओ।